आपके पास टेक्नो का कोई भी फ़ोन है, उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, यानी कि आपके पास टेक्नो का मोबाइल है कोई, उसके अंदर आपको आवाज़ देखने के लिए नहीं मिल रही है, तो साउंड देखने के लिए नहीं मिल रही है, तो इसका सॉल्यूशन क्या है? जब आपको कोई कॉल करता है तब भी रिंगटोन नहीं बज रही है, आवाज़ नहीं आ रही है, या फिर जब आप कहीं पर भी वीडियो प्ले करते हैं तब भी आपको साउंड नहीं आ रही है। तो आज की इस वीडियो में बताऊंगा इसका सॉल्यूशन क्या है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मैं आपके लिए नई वीडियो पब्लिश करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन में चला जाए। देखो, सबसे पहले आप अपने मोबाइल टेक्नो मोबाइल के सेटिंग में आप जाएंगे। सबसे पहले सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जैसे आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको देखना है, एक ऑप्शन आपको नज़र आएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, ये देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन। इसी वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ये चेक करना है कहीं आपके फ़ोन के अंदर डू नॉट डिस्टर्ब ऑन तो नहीं है। तो यह ऑप्शन अगर आपका ऑन है तो इसे बंद कर दीजिए, ठीक है। सबसे पहले आपको ये करना है। उसके बाद आपको यहाँ से थोड़ा बैक चलना है और यहाँ पर आप डालेंगे ऊपर भी डू नॉट डिस्टर्ब, डू नॉट डिस्टर्ब, इस तरीके से ये देख सकते हैं आ गया है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपको चेक करना है, ठीक है। जैसे कि ये देखो रहा, तो डू नॉट डिस्टर्ब है, ये आपका पहले से ऑन है, तो इसे कर दीजिए बंद। ये देख सकते हैं यहाँ सभी बंदा आप कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ से बैक जाइए। अब आपको फिर से वहीं जाना है, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ये 3 जो 4 लाइनें हैं ये आपको फुल कर देनी होंगी, ठीक है। और यहाँ पे वॉल्यूम बटन इस तरीके से जो है वो मीडिया वाला चूज़ करना है। डू नॉट डिस्टर्ब तो ऑफ ही रहने देना है आपको, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं रिंगटोन है, रिंगटोन आपकी यहाँ पे कोई ना कोई सिलेक्ट होनी चाहिए, ठीक है, इस तरीके से। और आपकी रिंगटोन ही बजेगी, आप जब मतलब कोई वीडियो प्ले करेंगे तब भी आपकी वीडियो में आवाज़ आएगी, ठीक है। अगर फिर भी देखो प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपने मोबाइल का जो सॉफ्टवेयर होता है उसे अपडेट कर लीजिए। यहाँ पे आपको सर्च करना है सॉफ्टवेयर अपडेट, तो सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा। तो आपको अपने फ़ोन को अपडेट कर लेना है। सिस्टम अपडेट आप सर्च कर लीजिए, सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं शो हो रहा है तो, ठीक है। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम देखने को मिल रही तो आपको अपने फ़ोन का जो पावर वाला बटन है इसे दबा के रखना है और फ़ोन को एक बार यहाँ से रीस्टार्ट कर लीजिए। रीस्टार्ट करने के बाद ऑटोमेटिक ऑन होगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। फिर भी प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में फिर से जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है रीसेट, डालना है रीसेट ऑल सेटिंग या फिर सिस्टम सेटिंग, और वहाँ पे आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को रीसेट कर देना होगा। रीसेट करेंगे, कोई सेटिंग के अंदर कोई फंक्शन छिड़ दिया होगा धोखे से तो वो सही हो जाएगा, ठीक है। देखो फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो आप किसी न किसी दुकान पे दिखाइए जाके जहाँ पे मोबाइल सही होते हैं, ठीक है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में लेता हूँ विदा। जय हिंद, वंदे मातरम।